अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज होंडा सिटी की ब्रेक सर्विस करनी है। ब्रेक सर्विस करने का एक तो ब्रेक की सर्विस सारी हो जाती है, वो मसला ठीक हो। दूसरा इसमें मेन इशू ये था कि जब गाड़ी आहिस्ता होती थी ना तो एक आवाज़ आती जैसे बुशों में या वो कह लें कि सस्पेंशन वगैरह में आहिस्ता में आवाज़ कैसे जैसे कि सस्पेंशन में आवाज़ आ रही, लेकिन वो सस्पेंशन की आवाज़ नहीं है, वो है उसकी ब्रेक की आवाज़। उसकी ब्रेक जो होती है ना वो हार्ड हो जाती है, ब्रेक पैड्स। तो अभी हम उसको खोलते हैं और ब्रेक सर्विस करते हैं। अच्छा, टायर हमने खोल लिया। अब इसका ये एक नट है और एक ये 12 नंबर का नट है। 12 नंबर की चाबी से पाने से जिससे मर्ज़ी खोल लें, चाहे तो एक खोल लें और इसको पूरे का से नीचे कर लें, या दोनों को निकाल के, क्योंकि हमने निकालने ब्रेक पैड्स हैं इसके अंदर से, तो मैं तो इन दोनों को निकाल लेता हूँ। अगर इसको मैं खोल लेता हूँ, ये निकल है। इसको साइड पे इधर रख लिया स्पून से। ये इसके ब्रेक पैड है। ये देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा मिट्टी डस्ट से काफ़ी बुरी हालत है। तो इसको इसके अंदर से निकाल लेना ऐसे करके। यहाँ पे हमें इसको ग्रीस वगैरह करना है। ब्रेक पैड तो अच्छे वाले नहीं है, बस गुजारे वाले हैं, लेकिन अभी काफ़ी इनकी है, चल जाएंगे काफ़ी देर तक। लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा ये वाले ब्रेक पैड ना डालें, ये अच्छी नहीं है। खैर अभी हम इसको रगड़ देंगे कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक और चल जाएंगे, बाद में चेंज करेंगे। अच्छा जी, ब्रेक पैड लगा लिए और इनको रेगमाल भी लगा लिया। ये नीचे से काफ़ी खुरदरे हो गए हैं, काफ़ी पहले मुलायम थे, हार्ड हुए पड़े थे, इसलिए कहता हूँ ये वाले अच्छे नहीं हैं। अब इनको इधर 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 ग्रीस लगानी है और इस पतली को उतार के इसके पीछे भी लगानी है। ये इस चीज़ की बात है। अब इसके पीछे हल्की सी ग्रीसिंग होगी, यहाँ पे ऐसे लगा दें, इधर ऐसे, यहाँ जहाँ पे पतली आएगी ना ये वहाँ पे उधर लगेगी, ज़्यादा नहीं, बस नॉर्मल सी लगानी है। अब इनको लगा के थोड़ी सी इसको ऊपर से रख के नीचे इस तरह, ये इस इधर लॉक में अब ये लग गई है। और जब इसको फिट करना है इसके साइडों पे इधर लाजमी लगानी है। ये जो मेन वर्किंग करते हैं, एक ये वर्किंग करते हैं और एक ये, जब इसमें जो पिन्नी होती है ना जो मैं निकाली है भाई, ये पिन्नी है इसकी, इसको निकालेंगे भाई। ये जब ब्रेक दबाते हैं तो ये भी साथ अंदर की तरफ पुश होती हैं, ये हार्ड हो जाती हैं। अभी इसमें हम साफ़ करके इसको भी लगाते हैं। और इधर लाजमी आपने ग्रीस लगानी, इसको पहले ग्रीस लगा के फिर इन पिन्नों को देखते हैं। अब ये दूसरी साइड है, इसको भी ऐसे करना है। इस पर दो पतरी होती हैं, जो सिलेंडर वाली साइड होती है ना, तो उसमें ये वाली पतरी की निशानी होती है और ये सिलेंडर वाली पतरी दो होती है। इसको भी ऐसे उतारना है, ये उतार ली और इसको भी ऐसे उतारना है। कट की तरफ ये लगा दें और इसी तरह इसके ऊपर भी थोड़ी सी लगानी पड़ेगी। तो सबसे मेन है ये वाली, इधर लगानी लाजमी है। अच्छा, इन दोनों पे हमने ग्रीसिंग लगा ली है, इन कोनों पे भी और पत्तियों के ऊपर भी। इसको अब रख दें साइड पे और ये जो पिन्ने हैं ना, इन पिनों को निकाल लेंगे इसको। और ये नीचे से भी ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड हुई है, इसको भी निकाल लें।
इसको कपड़े से पहले साफ़ करना है और उसके अंदर अच्छी सी ग्रीसिंग करके इसको दोबारा लगाना है। पहले इसको कपड़े से साफ़ कर लेते हैं। अच्छी तरह लगा ली है। ये लाजमी होती है, इनको साफ़ करें। ब्रेक बड़ी नरम और मज़ेदार हो जाती है। आप ये देखें किस तरह सॉफ्ट है और पहले ये निकल नहीं गई थी। इसी तरह दूसरी को भी साफ़ करेंगे इसको। अच्छा, इसको भी हमने लगा लिया और इसको हमने फिट कर दें दूसरे को। ये भी इसके अंदर नीचे की तरफ गई है और ये देखें किस तरह ये स्मूथ हो गया। अब ब्रेक पैड को भी लगा देना। इसको पहले कपड़े से साफ़ कर लें अच्छी तरह। यहाँ से ये वाली ये चीज़ है ना, यहाँ पे साफ़ करने की ज़रूरत है और ग्रीस लगानी है। ग्रीस तो उधर भी लगा दी है और किधर भी लगा देंगे ऐसे हल्की सी ग्रीस किधर भी लगा देंगे। ध्यान रहे डिस्क की तरफ ना लग जाए। ये वाली जो साइड आएगी इस तरफ आएगी, इंजन वाली की तरफ, ये पतली वाली साइड भी। ये लग गया। अब इसको भी इस तरह लगा, ये दोनों हमने लगा लिए। इस पिन को भी इसके अंदर ही कर देना और इसको ऊपर से हमने रख देना कि पिस्टन बाज बाहर आ जाता है। इसको अंदर करना पड़ता है किसी अच्छी चीज़ से। अच्छा, अब दूसरा टायर के नट मैंने खोल लिए, नट के पड़ेगा, इसको भी उतार लेना और सेम वैसे ही वही काम करना तो उस तरफ करना। इसको उतार के लड़ के नीचे रख दिया इसी जगह। तो डिस्क तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसकी सर्विस ही करेंगे। ऊपर से इसको खोलेंगे और इसको ग्रीसिंग करेंगे। अभी आपको दिखाते हैं। वो वही नट है, इसको नीचे से खोल लेना। ऐसे खुल गया और ये ऊपर वाला नट है। अगर खाली भी ये सर्विस करनी है तो सिर्फ एक को खोल के ऐसे करके भी इसकी सर्विस कर सकते हैं। लेकिन मैंने ये दोनों पिनें निकाल ली हैं। इस पिन को भी मैंने अच्छी तरह करना है और इस पिन को भी अच्छी तरह करना है, इसलिए मैं ये दोनों खोल रहा हूँ। लेकिन उससे पहले हम इन पैड को निकाल लेते हैं। ये देखें ना, इनकी भी काफ़ी ज़्यादा डस्ट आई हुई है और ये भी हार्ड है, तो इसको भी बाहर निकाल लेते हैं। इनको रगड़ेंगे पहले और उसके पीछे ग्रीसिंग करेंगे और ऊपर वाले को भी खोल देते हैं। दोनों नट खुल गए हैं। इसको स्पून से निकाल लें और ऊपर इधर रख दें। ये पिन, ये ऊपर वाली पिन तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हुई है, नीचे वाली पिन भी बहुत ज़्यादा हार्ड है। और इन पिनों को भी ग्रीस लगाते हैं और इनको भी इसको लगाते हैं।
अच्छा जी, ब्रेक सर्विस हमने कर दी है। टायर को खोल के सारे दोनों व्हील की पैड को निकाल के ग्रीसिंग कर दी। काम इसमें कोई मुश्किल नहीं है, सारा आसान है, घर में हम खुद इसको कर सकते हैं। ये जैक जो हर गाड़ी में अंदर होता है, ये गाड़ी की पाना उसकी मदद से हमने इसको खोला है। ये एक स्क्रू रेंच, ये भी तकरीबन नॉर्मल फर्नीचर में होता है, और एक 12 नंबर चाबी, इसकी वजह से हमने सारा कुछ खोल के, और ये ग्रीस का डब्बा, चाहे तो ग्रीस का डब्बा ले लेंगे, थोड़ी सी ग्रीस लेके इसको कर सकते हैं, और इसको हम अपने घर में खुद ही सर्विस कर सकते हैं। इससे ये होता है कि गाड़ी की परफॉर्मेंस अच्छी रहती है और हमें कोई मसला मसाइल नहीं होता मैकेनिक के जाने आने का। सैटरडे संडे जिस दिन छुट्टी हो उसकी हम सर्विस ब्रेक सर्विस कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को भी शेयर किया करें ताकि दूसरे लोगों तक भी पहुँचे। अल्लाह हाफिज़।